एसिड रेन तक हम लोगों ने कल किया था. नेक्स्ट कम टूवर्ड्स अल्कलाइनियस एसिड बेस. In 1887, the Swedish chemist Svante Arrhenius proposed an acid is a substance that ionizes, that breaks up into ions in water to produce one or more ions. From these ions, one ion is hydrogen ion and the other is another negative ion. Okay, hydrogen ion, any species that can give hydrogen ion is called Arrhenius acid, and any species that can give hydroxyl ion, one or more hydroxyl ion on dissolving in water is called base, Arrhenius base. तो acid और base को हम अब ऐसा होता है कि different acid और bases concepts हैं, ठीक है. हर time scientist ने अपना concept जो है वो present किया था. कुछ concepts जो थे उनमें limitations थी, कुछ concepts ऐसे थे जो fully satisfied थे. लेकिन एक के बाद एक कॉन्सेप्ट इसलिए आया क्योंकि अगर एक कॉन्सेप्ट अगर किसी साइंटिस्ट ने दिया उसमें कोई लिमिटेशन है तो उसे रिजॉल्व करने के लिए नेक्स्ट साइंटिस्ट एक और कॉन्सेप्ट जो है वो प्रपोज करता है. तो सबसे पहला जो एसिड बेस कॉन्सेप्ट था वो अर्हेनियस ने दिया था. स्वीडिश केमिस्ट था ये. 1887 में इसने बताया था कि जब भी हम किसी एसिड को वाटर में डिजोल्व करेंगे तो वो डिसोसिएट हो जाएगा. डिसोसिएट मीन स्प्लिट इनटू आयंस. किसी भी स्पीशी का आइंस में कन्वर्ट हो जाना दैट इज डिसोसिएशन. व्हेन अ सब्सटेंस दैट आयनाइजेस ब्रेक्स अप इनटू आयन इन वाटर प्रोड्यूसेस वन और मोर हाइड्रोजन आइंस दैट इज कॉल्ड एसिड. एसिड इज अ स्पीशी दैट कैन गिव वन और मोर हाइड्रोजन आइंस व्हेन डिसॉल्वड इन वाटर बिकॉज ऑफ द डिसोसिएशन प्रोसेस. एंड बेस इज अ सब्सटेंस दैट कैन give one or more hydroxyl ion when dissociate into water, and that substance is called Arrhenius base. Okay, next, Arrhenius definition of acids and base. Substances that produce hydrogen ions, hydrogen when dissolved in water, any substance that when dissolved in water give two types of ion, one is positive ion and the second one is negative ion. The positive ion should be hydrogen ion and the second one negative ion should be an other ion. Any species that can give hydrogen ion on dissolving that species in water, this is called Arrhenius acid. And any substance that can give hydroxyl ion in water when dissolved in water, that substance is called Arrhenius base. Acids and bases are actually ionic compounds. Ionic compounds are those compounds having positive and negative. So here you can see when an acid is dissolved in water, a positive ion hydrogen and a negative ion chloride is produced in water. So HCl is an acid and it is an ionic compound having two ions, positive and negative ion. Okay, the positive ion, the hydrogen ion, is the indication of acid. Any compound that can give hydrogen ion in water is acid, and here hydrogen chloride can give hydrogen ion in water, so hydrogen chloride is acidic in nature. Further, the base is a compound, the base is a species, any substance that can give hydroxyl ion, base is also an ionic compound. Ionic compound is a combination of positive and negative ion. Here is the positive ion is sodium and the negative ion is hydroxyl ion. So the base that can give hydroxyl ion in water is called Arrhenius base, and the acid that can give hydrogen ion in water, that is Arrhenius acid. Okay, here are some examples of acid and bases that are called common examples of Arrhenius acids and Arrhenius base. First of all, hydrochloric acid, formula of hydrochloric acid is HCl.
nitric acid HNO3. Here is hydrogen. Here nitric acid is HNO3. Here hydrogen is the positive ion and nitrate is the negative ion. And when it dissolved in water, it gives hydrogen ion and nitrate ion. So formation of hydrogen ion in water indicates that nitric acid is Arrhenius acid. Third one is acetic acid, that is CH3COOH. Here is the formula. When it dissolved in water, a positive ion hydrogen produces in water and a negative ion acetate also produces in water. Hydrogen, production of hydrogen ion in water indicates that acetic acid is Arrhenius acid because it can give hydrogen ion in water when dissolving in water. Similarly, sulfuric acid H2SO4, it can give two hydrogen ions and one sulfate ion when dissolved in water. Two hydrogen ion because H2 is there, H2SO4. Positive ion is hydrogen ion and the negative ion is sulfate ion. The formation of hydrogen ion in water when dissolved sulfuric acid in water indicates that sulfuric acid is Arrhenius acid because it can give hydrogen ion in water. Carbonic acid, similarly, it can also give two hydrogen ions and one carbonate ion. Two hydrogen ions indicate that carbonic acid is also a Arrhenius acid. Phosphoric acid H3PO4, here we can see three hydrogen ions present in phosphoric acid. So it can give three hydrogen ions in the solution when dissolved in water. So it can also be a Arrhenius acid. Similarly, here are some examples of bases. Sodium hydroxide is a combination of sodium and hydroxyl. It can give hydroxyl ion in water when dissolved in water. So that indicates that the production of hydroxyl ion indicates that sodium hydroxide is a Arrhenius base. Second one is potassium hydroxide, KOH. It is a combination of potassium K and hydroxyl OH negative. When dissolved in water, it gives K positive, potassium positive, and potassium positive and hydroxyl negative. So it can also give hydroxyl ion in water. So we can say potassium hydroxide is also a Arrhenius base. Similarly, magnesium hydroxide, it can give two hydroxyl ion OH2. There are two hydroxyl ions present in magnesium hydroxide. So it can give two hydroxyl ions in the solution when dissolving in water. Production of two hydrogen ion, formation of two hydroxyl ions in water indicates that magnesium hydroxide is also a Arrhenius base because it can give hydroxyl ions in water. Calcium hydroxide, similarly, it can also give hydroxyl ion and having two hydroxyl ions. So it is also Arrhenius base. Similarly, barium hydroxide, two hydroxyl ions are there. When dissolved in water, a positive ion barium and two negative ions hydroxyl produces in water. And a species which can give hydroxyl ions in water is called Arrhenius base. So these are the examples of acids and bases in a common examples of Arrhenius acids and bases. Okay. Here, Arrhenius examples, Arrhenius acids. Arrhenius acids are the species which can give hydrogen ion. Here we can you can see the hydrogen ions are written with red color, and in bases the hydroxyl ions are written with blue color. Just for the indication, when hydrogen chloride dissolved in water, it will convert it into one hydrogen ion and one chloride ion. The formation of hydrogen ion indicates that hydrogen chloride can give hydrogen ion, so it is Arrhenius acid.
सिमिलरली हाइड्रोजन नाइट्रेट HNO3 व्हेन डिसॉल्वड इन वाटर वन हाइड्रोजन एंड वन नाइट्रेट आयन. नाइट्रेट इज नेगेटिवली चार्ज आयन एंड हाइड्रोजन इज पॉजिटिवली चार्ज आयन. हाइड्रोजन इज ऑल्सो कॉल्ड प्रोटोन. सो वी कैन ऑल्सो से दैट वेन अ स्पीशी डिसॉल्वड इन वाटर एंड इट गिव्स अ प्रोटोन इन वाटर वी कैन से इट विल बी अ arrhenius acid. Similarly, NaOH when dissolved in water, here hydroxyline, the formation of hydroxyline indicate that sodium hydroxide is a base, and the formation of two hydroxyl ions from calcium hydroxide, it can indicate that calcium hydroxide is arrhenius base. Now open your books, page number, chapter number 2, chapter number 2, page number 21. Yesterday we have discussed about acid rain. I have told you about acid rain. It can damage trees, kill huge areas of forest. It washes out aluminium ion from the soil. Sometimes ऐसा होता है कि ये जो एसिड रेन होती है ना, जो लैंड बहुत ज़्यादा फर्टाइल होता है, फर्टाइल का मतलब क्या होता है, जिसमें बहुत ज़्यादा जो फसल है या जो क्रॉप्स हैं वो ईजीली उनको न्यूट्रिएंट्स जो हैं वो प्रेजेंट होते हैं. वो फर्टिलिटी किस वजह से होती है, डिफरेंट कंपाउंड्स की वजह से होती है. वो कंपाउंड्स मेटल्स भी हो सकती हैं, डिफरेंट कंपाउंड्स हो सकती हैं, कोई गैस हो सकती है, उसमें नाइट्रोजन होती है, एलुमिनियम मेटल होता है. ये सब अगर नेचुरली सॉइल में प्रेजेंट है, किसी लैंड में प्रेजेंट है, तो हम उसे कहेंगे कि ये फर्टाइल लैंड है. ओके, वो फर्टिलिटी जो लैंड की होती है वो एसिड रेन की वजह से ख़त्म हो जाती है. कैसे, कि जैसे ही एसिड रेन आती है वो लैंड के ऊपर पड़ती है और वो जो लैंड में जितना भी फर्टाइल मटीरियल होता है, जितनी भी उसकी फर्टिलिटी होती है, जिस वजह से होती है, लाइक एलुमिनियम की वजह से, अगर नाइट्रोजन की वजह से है, वो उसे अपने अंदर मिक्स करती है. एसिड रेन उन कंपाउंड्स को अपने अंदर मिक्स करती है और उन्हें अपने साथ मतलब कैरी आउट करती है, और वहाँ से उस लैंड से, उस लैंड में जो है वो डेफिशिएंसी हो जाती है उन कंपाउंड्स की. ठीक है, यहाँ पेज नंबर 21 पे मैं आपको रीड आउट करवा रही हूँ. ब्लॉक एसिड रेन, ये देखेंगे आप लोग. एल्युमिनियम इज वेरी टॉक्सिक टू फिश एंड अदर एक्वेटिक लाइफ. फिर ऐसा होता है कि जो ये एसिड रेन है, ये जाके सी वाटर में या ओशंस में जाके गिरती है, और अब इनके अंदर एल्युमिनियम प्रेजेंट होता है, इसके अंदर डिफरेंट फर्टाइल मटेरियल प्रेजेंट होता है, दैट आर हार्मफुल फॉर फिश एंड एक्वेटिक लाइफ. जिसकी वजह से क्या होता है कि वो एक्वेटिक लाइफ में ब्रीदिंग प्रॉब्लम्स हो जाती हैं, उनकी डेथ हो जाती है, ऑक्सीजन की डेफिशिएंसी हो जाती है. एल्युमिनियम जाके फिशेस के जो उनके ऑर्गन्स होते हैं उनमें जाके स्टिक कर जाती है, उनकी आईज में. तो इसकी वजह से क्या होता है कि उनका जो ब्रीदिंग पर्पस, ब्रीदिंग प्रोसेस होता है, उसमें इशू क्रिएट हो जाते हैं. जब वो सांस नहीं ले पाती, ऑक्सीजन उनको अवेलेबल नहीं होती, तो उनकी डेथ हो जाती है. इस तरह बहुत सारी एक्वेटिक लाइफ की डेथ सिर्फ और सिर्फ किसकी वजह से होती है, एसिड रेन की वजह से. दे कैन नो लॉन्गर सर्वाइव इन इट एंड मे बी किल्ड. वो ज़्यादा अरसे तक सर्वाइव नहीं कर पाते और मर जाते हैं. एसिड रेन कैन ऑल्सो डैमेज बिल्डिंग्स एंड स्टैचूज. बिल्डिंग्स एंड स्टैचूज ऑल्सो डैमेज्ड बाय एसिड रेन. एसिड रेन में प्रेजेंट होते हैं एसिड्स. व्हेन एसिड्स कंबाइन विद बिल्डिंग्स एंड स्टैचूज, मार्बल की बनी हुई है फर्ज करें अगर कोई बिल्डिंग, तो मार्बल में कैल्शियम कार्बोनेट प्रेजेंट होता है वाइट कलर का. ठीक है, तो कैल्शियम कार्बोनेट एसिड्स के साथ मिल जाता है और उससे डैमेज कर देता है. खैर, इतना आपको ये रिएक्शन स्टडी करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आपने आपको पता होना चाहिए कि प्रोसेस क्या होता है जिसकी वजह से ये सारी प्रॉब्लम्स जो हैं, ये प्रॉब्लम्स होती हैं एक्वेटिक लाइफ की या बिल्डिंग्स की. द एसिड रिएक्ट विद कार्बोनेट्स इन लाइम वाटर. लाइम वाटर होता है CaOH2, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड. लाइम वाटर में एसिड कार्बोनेट्स जो प्रेजेंट होते हैं वो
उसके साथ कंबाइन हो जाते हैं. द लाइम स्टोन डिजॉल्व्स एंड द स्टैच्यूज ग्रेजुअली कंबाइन. एक लाइम स्टोन बनता है कैल्शियम कार्बोनेट, वो बन जाता है और वो रेन वाटर में डिजॉल्व हो जाता है. जैसे ही वो रेन वाटर में डिजॉल्व होता है तो वो वहाँ से बिल्डिंग या स्टैचू से उतर जाता है और उसके ऊपर जो एक लेयर होती है वाइट कलर की, जो उसकी जो उसे मेंटेन कर रही होती है बिल्डिंग को, वो ख़त्म हो जाती है. जिसकी वजह से जो बिल्डिंग्स हैं, जो स्टैचूज हैं, वो आहिस्ता आहिस्ता क्या हो जाते हैं, ख़त्म हो जाते हैं या बिल्कुल उनका जो कलर है वो फेड हो जाता है. द एसिड रेन इज वेरी इंपॉर्टेंट इन्वायरमेंटल इशू. एसिड रेन जो इन्वायरमेंटल इशू हम लोग फेस कर रहे हैं आजकल, वो हमारी ह्यूमन एक्टिविटीज़ की वजह से हैं. हम इतनी ज़्यादा पॉल्यूशन क्रिएट करते हैं इन्वायरमेंट में. डिफरेंट अप्लाइंसिस यूज़ करते हैं, ऐसे अप्लाइंसिस यूज़ करते हैं जिनमें से हार्मफुल गैसेज रिलीज होती हैं. ऐसे केमिकल्स फैक्ट्रीज में, इंडस्ट्रीज में यूज़ करते हैं जिनमें से डिफरेंट गैसेज जो हैं, टॉक्सिक गैसेज जो हैं, वो एयर में रिलीज हो जाती हैं. वो गैसेज एसिड रेन के साथ मिल जाती हैं, रेन के साथ मिल जाती हैं, उसे एसिडिक कर देती हैं, उस रेन को पॉल्यूट कर देती हैं. तो वो सारे जो इनडायरेक्ट वो इफ़ेक्ट्स हैं ह्यूमन एक्टिविटीज़ के, जो इफ़ेक्ट्स हैं वो आप मतलब एक साइकिल की फॉर्म में वो दोबारा से ह्यूमन लाइफ को ही इफ़ेक्ट करते हैं, ह्यूमन लाइफ को ही डैमेज करते हैं. ठीक है, तो एक इम्पॉर्टेंट इन्वायरमेंटल इशू है. इसके अलावा सल्फर डाइऑक्साइड एंड ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन आर ऑल्सो प्रोड्यूस्ड बाय द स्मोकिंग ऑफ सिगरेट्स. स्मोकर्स ब्रीथ इन अ लॉट ऑफ सल्फर डाइऑक्साइड ओवर लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम. दे हैव एन इंक्रीज्ड रिस्क ऑफ सफरिंग फ्रॉम कोल्ड एस्थमा ईटीसी. यहाँ पे सल्फर डाइऑक्साइड्स और ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन की बात की गई है कि जैसे ही जो स्मोकर्स होते हैं उनके अराउंड जो स्मोक होता है वो भी सिगरेट का स्मोक होता है, उस सिगरेट के स्मोक में सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन के ऑक्साइड्स प्रेजेंट होते हैं. ओके, वो नाइट्रोजन के ऑक्साइड्स और सल्फर के ऑक्साइड्स वो एक लंबे अरसे के लिए इनहेल करते हैं. इनहेल करने की वजह से वो उनके लंग्स को इफ़ेक्ट करते हैं, उनकी किडनीज को इफ़ेक्ट करते हैं, जिसकी वजह से उन्हें ब्रीदिंग प्रॉब्लम्स हो जाती है, अस्थमा की प्रॉब्लम हो जाती है, कोल्ड की प्रॉब्लम हो जाती है. तो ये सब किसकी वजह से हो रहे हैं, अल्टीमेटली गैसेस की वजह से हो रहे हैं ना. सल्फर डाइऑक्साइड इज़ अ गैस, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड इज अ गैस, कार्बन डाइऑक्साइड इज़ अ गैस. दीज गैसेज आर प्रेजेंट इन आवर इन्वायरमेंट एंड प्रेजेंस ऑफ दीज गैसेज इज ड्यू टू ह्यूमन एक्टिविटीज. अगर कोई स्मोकर है वो स्मोकिंग करता है तो वो भी ह्यूमन एक्टिविटी की वजह से. अगर हम कोई मटेरियल यूज़ करते हैं इंडस्ट्रीज में तो वो भी ह्यूमन एक्टिविटी है. और इन सब ह्यूमन एक्टिविटीज़ की वजह से जो पॉल्यूशन क्रिएट होती है वो इनडायरेक्ट ह्यूमंस को ही डैमेज करती है. ओके, कॉन्सेप्ट ऑफ एसिड्स एंड बेसिस. सम करेक्टरिस्टिक्स प्रॉपर्टीज ऑफ एसिड्स एंड बेसिस. सबसे पहले टेस्ट, एसिड का टेस्ट जो होता है वो सॉर होता है, बेस का क्या होता है, बिटर होता है. सॉर का मतलब होता है खट्टा और बिटर का मतलब होता है कि उसमें कड़वाहट होती है. ठीक है, इफेक्ट ऑन ब्लू लिटमस पेपर. एसिड ब्लू लिटमस पेपर होता है, एक पेपर होता है फिल्टर पेपर की तरह का होता है लेकिन वो होता है ब्लू कलर का, उसे हम बोलते हैं ब्लू लिटमस पेपर. जैसे ही आप उस पर एसिड गिराओगे तो वो ब्लू लिटमस जो है वो रेड में चेंज हो जाता है. ये इंडिकेट होती है कि ये एसिड जो आपने कंपाउंड इसके ऊपर यूज़ किया है वो एसिड है. इसी तरह जब ब्लू लिटमस के ऊपर आप बेस गिराओगे तो उस पर कोई इफेक्ट नहीं होता. अब रेड लिटमस पे आ जाएं, जो रेड कलर का लिटमस पेपर होता है उस पर अगर आप एसिड गिराओगे तो कोई इफेक्ट नहीं होता, लेकिन अगर उस पर आप बेस गिराओगे तो वो रेड लिटमस पेपर किस में कन्वर्ट हो जाता है, ब्लू लिटमस पेपर में कन्वर्ट हो जाता है. इफेक्ट ऑन स्किन. स्किन के ऊपर एसिड के क्रॉसिव इफेक्ट होते हैं. ऑब्वियसली अगर आप एसिड यूज़ करोगे स्किन पे, हमारे स्किन टिश्यूज़ को एसिड जो है वो डैमेज कर देता है. एसिड डैमेज कर देता है स्किन टिश्यूज़ को और हार्मफुल इफेक्ट होते हैं स्किन के लिए, क्रोसिव होता है. इसके अलावा जब आप बात करते हो बेस की, हार्म स्किन टिश्यूज़, बेस भी अगर ज़्यादा अमाउंट में यूज़ की जाए तो वो स्किन टिश्यूज़ को क्या करती हैं, नुकसान पहुँचाती है स्किन टिश्यूज़ को, स्किन टिश्यूज़ के लिए हार्मफुल होती है. इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी. एक्वस सोल्यूशन ऑफ एसिड. एक्वस सोल्यूशन ऑफ एनी थिंग इट्स मीन द सोल्यूशन ऑफ एसिड इन वाटर. जब आप वाटर में एसिड ऐड कर दोगे वो उसका सोल्यूशन बन जाएगा. एसिड इज सॉल्यूट एंड द वाटर इज सॉल्वेंट.
So the aqueous solution of acid can conduct electricity, and the aqueous solution of base can also conduct electricity. Conduction of electricity is due to the presence of positive and negative ions. When acid or base dissolve in water, it will be converted into positive ions and negative ions. The presence of positive and negative ions in aqueous solution can conduct electricity. So acids and bases are the conductors of electricity. Further, Arrhenius' concept of acids and base. In 1887, a Swedish chemist Arrhenius proposed the first successful theory of acids and base. Although there are some limitations about this theory, but Arrhenius' concept is still successful theory about acids and bases. We can identify some species according to this concept. If a species can give hydrogen ion, it will be acid, and if a species can give hydroxyl ion, it will be base. So definition of Arrhenius acid, bold letters mein yahan pe likhi hui hai, ise aap underline karenge. An acid is a substance that ionizes in water to produce hydrogen ions, and a base is a substance that ionizes in water to produce hydroxyl ion. For example, HCl produces hydrogen ion and chloride ion. Formation of hydrogen ion indicates that HCl is an acid, and formation of hydroxyl ion from NaOH, it indicates that NaOH is a Arrhenius base. Which substance in the following reactions are acids and or bases? Some examples are there in which an acid or a base split into hydrogen ion, positive ion and a negative ion. You should have to indicate which substances are acids and which substances are bases. Species which give hydrogen ions are acids, and substances which give hydroxyl ions are bases. So the first example is of nitric acid. Nitric acid produces hydrogen ion, so it will be an acid. Next, H2SO4, it can also give hydrogen ion in water, so H2SO4 is an acid. Now KOH, potassium hydroxide, it will give hydroxyl ion in water, so it will be base. And ammonium hydroxide, NH4OH, it will produce NH4 positive and OH negative. Production of OH negative ion indicate that ammonium hydroxide is acid, is a base. So nitric acid and sulfuric acid are acids, and potassium hydroxide and ammonium hydroxides are bases. Table number 10.2 shows some common examples about acids, and table number 3 show common examples about bases. There are some common uses of acids and bases also. You have to learn this. इनका अगर शॉर्ट क्वेश्चन बनेगा तो वो इस तरह से बनेगा. राइट फोर यूजेस, फोर दिए हुए यहाँ पे, फोर एसिड्स की एग्जांपल है तो फोर यूजेस दिए हुए हैं. राइट थ्री यूजेस ऑफ एसिड्स और राइट फोर यूजेस ऑफ एसिड्स. तो इन्हें स्टडी कर लेते हैं, एक दफा अगर इसमें कोई प्रॉब्लम हुई तो वो आप लोगों को पता चल जाएगी. हाइड्रोक्लोरिक एसिड, क्लीनिंग ऑफ मेटल्स, ब्रेक्स एंड रिमूविंग स्केल फ्रॉम बॉयलर्स. क्लीनिंग ऑफ मेटल्स, बहुत सी मेटल्स इंडस्ट्री में जब प्रिपेयर की जाती हैं, उन्हें प्योरीफाई करने के लिए, उन्हें क्लीन करने के लिए जो एसिड यूज़ किया जाता है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड. नाइट्रिक एसिड, मैन्युफैक्चर ऑफ फर्टिलाइजर्स एंड एक्सप्लोजिव. फर्टिलाइजर्स आर द कंपाउंड विच वी आर यूज फॉर द एफिशियंट प्रोडक्शन ऑफ क्रॉप्स. ये जो क्रॉप्स में हम यूरिया और फर्टिलाइजर्स यूज़ करते हैं, इंसेक्टिसाइड्स, पेस्टिसाइड्स, ये सब फर्टिलाइजर्स जो हैं, ये इनकी प्रोडक्शन में HNO3 यूज होता है. सल्फ्यूरिक एसिड, मैन्युफैक्चर ऑफ मेनी केमिकल्स, ड्रग्स, डाइस, पेंट्स एंड एक्सप्लोजिव. सल्फ्यूरिक एसिड इज यूज्ड इन द मैन्युफैक्चरिंग ऑफ केमिकल्स लाइक ड्रग्स. ड्रग्स आर एक्चुअली मेडिसन्स, डिफरेंट मेडिसन्स. डाइस, डाइस आर कलर्स, पेंट्स एंड एक्सप्लोजिव. एक्सप्लोजिव आर एक्चुअली मटीरियल विच कैन बी हार्मफुल फॉर ह्यूमंस, जिनके जो रिएक्शंस होते हैं वो बहुत ज़्यादा अनकंट्रोलेबल होते हैं. इतने ज़्यादा कोई जिस तरह वेल्डिंग में रिएक्शंस होते हैं ना, अगर वेल्ड करने लगे स्टील को, आयरन को,
तो वहां पे आप देखोगे कि वहां पे स्पार्क नजर आता है, वो जो स्पार्क होता है वो एक्सप्लोजिव रिएक्शंस की वजह से होता है। तो इस तरह के एक्सप्लोजिव मटेरियल भी होते हैं जो इस तरह के रिएक्शन प्रोड्यूस करते हैं, उन मटेरियल्स की मैन्युफैक्चरिंग में सल्फ्यूरिक एसिड यूज होता है। द लास्ट वन इज फॉस्फोरिक एसिड, मैन्युफैक्चर ऑफ फर्टिलाइजर्स, फर्टिलाइजर्स की मैन्युफैक्चरिंग में यूज होता है और फूड को प्रिजर्व करने के लिए यूज होता है। ओके, सम कॉमन यूजेस ऑफ बेसिस, सोडियम हाइड्रोक्साइड, पोटाशियम हाइड्रोक्साइड, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड एंड मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। सोडियम हाइड्रोक्साइड यूजेज एज स्टेबल सॉल्ट, सोप मेकिंग एंड ड्रेन क्लीनर। सोप मेकिंग प्रोसेस में सोडियम हाइड्रोक्साइड यूज होता है। अदर देन दिस डोमेस्टिक पर्पज के लिए घरों में हम सोडियम हाइड्रोक्साइड सॉरी सोडियम क्लोराइड होता है वो सोप मेकिंग पर्पज के लिए और ड्रेन क्लीनर्स के लिए। ड्रेन क्लीनर्स मतलब क्लीनिंग पर्पज के लिए यूज़ करते हैं, डिटर्जेंट्स वगैरह बनाने के लिए सोडियम हाइड्रोक्साइड यूज़ करते हैं। पोटाशियम हाइड्रोक्साइड मेकिंग लिक्विड सोप, लिक्विड सोप ये जो होता है हैंड वॉश होता है, एक बॉटल की फॉर्म में होता है, उसे बनाने के लिए पोटाशियम हाइड्रोक्साइड यूज़ करते हैं। शेविंग क्रीम, शेविंग क्रीम में यूज़ होता है। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड मेकिंग मोरतार प्लास्टर सीमेंट, मोरतार प्लास्टर एंड सीमेंट। ये होता ऐसे है कि जब हम सीमेंट प्रिपरेशन करते हैं या कोई बिल्डिंग बन रही होती है, बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट हो रही होती है, तो उसमें ये मटेरियल्स बनाए जाते हैं, डिफरेंट मटेरियल। कोई सीमेंट को सीमेंट में वाटर को डिसॉल्व करके उस तरह का मटेरियल बनाया जाता है। तो इन सब में, इन सब की फॉर्मेशन में हम कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को यूज़ करते हैं। मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड एंटी एसिड लिजेटिव, लेजेटिव होता है कि मतलब ये एक मेडिसिन के तौर पे यूज होता है। डिफरेंट ड्रग्स में जैसे हम एसिड्स को यूज करते हैं, इसी तरह हम बेसिस को भी यूज करते हैं। तो यहाँ पे जब मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड की बात आती है, तो ये जो हम डिफरेंट मेडिसिन यूज करते हैं बहुत से इश्यूज की वजह से, डाइजेशन प्रोसेस को स्मूथ करने के लिए इसमें जो मेडिसिन यूज़ की जाती है उसे हम बोलते हैं लिजेटिव। मतलब कल मैंने आपको बताया था कि स्टमक में एक एसिड प्रेजेंट होता है HCl, वो एक प्रॉपर अमाउंट में प्रेजेंट होता है। अगर वो एक प्रॉपर अमाउंट से एक्सीड कर जाए तो फिर डिफरेंट प्रॉब्लम्स हो जाती हैं, स्टमक के इश्यूज हो जाते हैं, डाइजेशन प्रॉब्लम हो जाती है। उन्हें रिजॉल्व करने के लिए जो मेडिसिन यूज़ की जाती है उसमें मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड यूज़ किया जाता है, उसे हम बोलते हैं लिजेटिव। ओके,